बदलते मौसम में खांसी का होना आम बात है, लेकिन यह खांसी लगातार बनी रहे तो परेशानी बढ़ जाती है। और अगर यह खांसी दिन के बजाय रात में अधिक परेशान करने लगे तो समस्या विकट है साथियों। इसलिए आज के वीडियो में हम इसी खांसी से छुटकारा पाने के लिए कुछ आसान आयुर्वेदिक घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं, जो हर वर्ग के बच्चे, युवा व बुजुर्गों को इस समस्या से जल्द ही राहत दिलाने में कारगर रहेंगे। खांसी वायु मार्ग को, बलगम, धूल या धुएं से हुई परेशानी को साफ करने की एक आंतरिक प्रक्रिया है। यह खांसी 1 या 2 दिन के लिए रहे तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर यह खांसी लगातार कई दिनों तक बनी रहे तो टीबी जैसी भयानक बीमारी का रूप ले सकती है। अगर आप में से कोई भी इस समस्या से लगातार कई दिनों से जूझ रहे हैं और तरह तरह की दवाइयां व उपाय करके थक चुके हैं, तो मैं हूं आयुर्वेद एवं होम रेमेडी एक्सपर्ट डॉक्टर SS यादव और आज मैं आपको इस समस्या से जल्द ही छुटकारा पाने के कुछ आयुर्वेदिक घरेलू उपाय बताने जा रहा हूं, जिन्हें आजमाकर आप पुराने से पुरानी खांसी से जल्द ही राहत पा सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं खांसी की समस्या से छुटकारा पाने के आसान घरेलू उपायों के बारे में विस्तार से। पहले उपाय के तौर पर 1 कटोरी में थोड़ा सा गुड़ लेकर गर्म कर लें। अब इसमें 1 इंच अदरक का रस निकालकर मिलाएं। वह 1 सप्ताह तक रोगी को रात को सोने से पहले सेवन कराएं। दूसरे उपाय के लिए 1 बर्तन में 2 चम्मच शहद लेकर उसमें 4-5 काली मिर्च कूटकर व 1 इंच अदरक का रस मिलाकर रात को सोने से पहले रोगी को खिलाएं। तीसरे उपाय के लिए 4-5 कुटी हुई काली मिर्च व 2 चुटकी नमक लेकर तवे पर सेक लें। अब इस मिश्रण में 2 चम्मच शहद मिलाकर रात को सोने से पहले रोगी को दें। इन उपायों में से कोई भी एक उपाय अपनी सुविधा अनुसार प्रयोग करें, लेकिन याद रहे यह उपाय करने के 1 से 1.5 घंटे तक कुछ भी खाएं पिए नहीं। इन आजमाए हुए नुस्खों के लगातार कुछ दिन प्रयोग करने से आप निश्चय ही अपनी पुराने से पुरानी खांसी से राहत पा सकेंगे। उम्मीद करता हूं आप इस जानकारी का पूरा फायदा उठाने के साथ साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ताकि दूसरे लोग भी जानकारी का फ़ायदा उठा सकें। वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का डाउट होने पर कमेंट करें। इसी तरह के स्वास्थ्यवर्धक वीडियो कंटेंट देखने के लिए व मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन हिट करें व ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही किसी दूसरे स्वास्थ्यवर्धक वीडियो कंटेंट के साथ। तब तक खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।